सामना भी कभी कोई ऐसे दुश्मन से ऐसे बुरे से हो जाए जो आपकी जात के साथ बुराई करा, तो आपके अंदर भी जज्बा रहना उसको आखिरी वक्त तक माफ करते चले जाना। और उसका बेस्ट एग्जांपल ऑन द प्लेनेट अर्थ बोल रहा हूं, कोई कंपेयर ही नहीं कर सकता, वो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फतेह मक्का के बाद अल्लाह ताला बंदे को पूछेंगे, क्या तुझे वाकई मेरी इस रहमत पर यकीन था कि मैं सबसे बड़ा रहमान हूं? बंदा बोलेगा बेशक है मेरे रब। अब अल्लाह का जवाब क्या आ रहा मालूम है? ऐ मेरे बंदे, मैं दिलों की नीयतें जानता हूं, तेरी इस नीयत से मैं वाकिफ था, इसीलिए तू जब दूसरों से छुपाता तो दरअसल मैं उनसे छुपाता तेरे लिए। ये अल्लाह की रहमत है अपने गुनहगार बंदों के लिए। गुनाह कर रहे हैं, नाफरमानी कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह को नहीं पसंद है कि उसका बंदा दूसरों के सामने बदनाम हो, दूसरों के सामने जलील हो। मैंने दुनिया में छुपाया उन सबको, मैंने तुझ पर रहम किया क्योंकि तू मेरी रहमत पर यकीन रखता था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। इंशाल्लाह मैं सिमाक हुसैन सिद्दीकी आज यानी 1 मार्च बरोज़ इतवार सन 2020 यानी 1 मार्च 2020 संडे को IREF के दफ्तर पर मुनक़िद अल्लाह के 99 नाम पर जनाब इमरान के हफ्तावारी उर्दू बयानात में आप तमाम का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। इंशाल्लाह अब मैं IREF के शागिर्द खारी अब्दुर्रहमान को कुरान पाक की तिलावत और मफहूम पढ़ने के लिए दावत देता हूँ। खारी अब्दुर्रहमान, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض ووضعها للأنام فيها فاكهة والنقل ذات الأكمام فيها فاكهة والنقل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار
فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. الحمد للہ میں نے سورہ رحمان سورہ نمبر 55 کی آیت نمبر 1 سے لے کر 16 تک کی تلاوت کی. آئیے اب میں ان آیات کا اردو میں مفہوم سناؤں. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. رحمان نے قرآن کی تعلیم دی, اسی نے انسان کو پیدا کیا, اسی نے اس کو بولنا سکھایا. سورج اور چاند ایک مقررہ حساب سے چل رہے ہیں, سبزے اور درخت سجدے کرتے ہیں, اور اسی نے آسمان کو بلند کیا اور ترازو قائم کی تاکہ تم تولنے میں کمی پیشی نہ کیا کرو اور انصاف کے ساتھ ٹھیک ٹھیک تولا کرو اور تول میں کمی نہ کیا کرو. اور اسی نے خلقت کے لیے زمین بچھائی, اس میں میوے اور غلاف والی کھجوریں دی, اور اناج اور خوشبو پھول اگائیں. تو اے جن و انس, تم دونوں اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اسی نے انسان کو ٹھیکرے کی طرح کھن کھن کرتی ہوئی مٹی سے بنایا ہے, اور جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا. تو تم اپنے رب کی کس کس نعمتوں سے انکار کرو گے؟ اسی کے ساتھ میں اپنا مفہوم ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ. اس سے پہلے کہ میں جناب عمران بانی اور صدر آئی آر ای ایف کو دعوت خطاب دوں, میں آپ تمام کو آئی آر ای ایف کا اور جناب عمران کا تعارف دینا چاہتا ہوں. آئی آر ای ایف اسلامک ریسرچ اینڈ ایجوکیشنل فاؤنڈیشن فروری سن 1998 میں حکومت ہند سے رجسٹر کیا گیا ایک دعوتی ادارہ ہے, جس کا بنیادی مقصد غیر مسلمانوں میں اسلام کی دعوت پیش کرنا اور گمراہ مسلمانوں کو قرآن اور سنت پر عمل کرنے کی تعلیم دینا ہے. ماشاءاللہ 22 سال سے آئی آر ای ایف پر ہفتہ واری ہر اتوار کو ہوتے ہیں, جس میں مسلم اور غیر مسلم حضرات کو دعوت کی شرکت دی جاتی ہے. اکثر یہ پروگرامز انگلش میں ہوتے ہیں, لیکن اردو بیانات کو بھی کبھی کبھار ان میں شامل کر لیا جاتا ہے, جیسے کہ آج کیا گیا ہے. الحمدللہ 2005 اکتوبر سے ہر ہفتے کے دن صرف خواتین کے لیے پروگرامز ہوتے ہیں, جن میں محترمہ امت المتین اور محترمہ سمیہ فاطمہ کے تقاریر ہوتے ہیں. الحمدللہ وقت فوقتاً آئی آر ای ایف پر اردو یا انگلش میں عوامی تعطیلات کے دوران ورکشاپ کا انعقاد ہوتا ہے, جن میں ایک دن یا ایک دن سے زیادہ کے کلاسز منعقد کیے جاتے ہیں اور عوام الناس کو اہم عنوانات پر تعلیم دی جاتی ہے. سبحان اللہ, جناب عمران جو کہ میرے والد ہے, وہ آئی آر ای ایف یعنی اسلامک ریسرچ اینڈ ایجوکیشنل فاؤنڈیشن کے بانی اور صدر ہے. شیخ احمد دیداد رحمہ اللہ سے متاثر ہو کر انہوں نے اسلام کی دعوت کا کام انجام دیا, اور آج تک انہوں نے بے شمار انڈیا میں اور انڈیا کے باہر تقریباً 15 ممالک میں پروگرامز کیے. الحمدللہ آپ تمام لوگ یوٹیوب پر آئی آر ای ایف ویڈیوز, جو کہ آئی آر ای ایف کا اپنا چینل ہے, اسے سبسکرائب کر سکتے ہیں, اور فیس بک پر آئی آر ای ایف پی او ایس ٹی ایس کو لائک کر سکتے ہیں. اسی طرح 9989031373 پر آپ اپنا نام بھیجے تو یہ آئی آر ای ایف کا واٹس ایپ نمبر ہے, جس پر آپ کو ہم لوگ ایڈ کریں گے تاکہ آپ کو آئی آر ای ایف کے اپڈیٹس ملتے رہیں. ماشاءاللہ اللہ کے 99 نام پر اردو میں بیانات کا سلسلہ اسی طرح اس وقت جاری رہے گا جب تک کہ اللہ کے 99 نام پر جناب عمران کے بیانات مکمل نہیں ہو جاتے. سبحان اللہ, انگلش میں بھی برادر عمران نے 99 نیمز آف اللہ کی انگلش ٹاک کی سیریز مکمل کی تھی, اور youtube.com
IREF videos पर आप 40 से ज़्यादा नाम पर जो बयान अभी तक अपलोड किए गए हैं वो देख सकते हैं। इंशाल्लाह बिल्कुल उसी तरह अब ये सीरीज़ उर्दू में शुरू की गई है और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह इसको भी तकमील करने में अपनी ख़ास मदद फरमाए, आमीन। सुभान अल्लाह, आप सब मर्द और ख़वातीन याद रखे कि इससे बेहतर कायनात में कोई और इल्म है ही नहीं कि हम अल्लाह के बारे में इल्म हासिल करें और अल्लाह को अल्लाह के नाम और सिफात के ज़रिए पहचाने। लिहाजा मेरी आप तमाम मर्द और ख़वातीन से गुजारिश है कि आप अपने साथ ख़ानदान के ज़्यादा से ज़्यादा अफराद को हर इतवार शाम 4 बजे इस प्रोग्राम में अपने साथ लाए और सबसे ज़्यादा अहम और ज़रूरी बल्कि आज के हालात में फ़र्ज़ है कि आप अपने साथ गैर मुस्लिम दोस्तों को लाए ताकि उन्हें उनके सच्चे माबूद का तारुफ़ आपके ज़रिए मिले। अल्हम्दुलिल्लाह, अब मैं जनाब इमरान को दावत देता हूँ कि वो अल्लाह के 99 नाम पर अपना बयान शुरू करे, जो कि सेशन नंबर 4 है और जिसका उनवान है अल्लाह अर रहमान, अल्लाह सबका बड़ा मेहरबान। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिही व सहाबिही अजमाईन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर रहमान अल्लमल कुरआन, खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। अम्मा बाद, रब्बिश रहली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। मैं मेरे तमाम बुज़ुर्गों का, मेरे भाइयों का और मेरी बहनों का इस्लामी तरीक़े से इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, जिसका माना है कि आप तमाम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की सलामती हो, रहमतें हों और बरकतें हों। माशाल्लाह, आज 1 मार्च 2020 बरोज़े इतवार को माशाल्लाह मेरा चौथा सेशन है अल्लाह के 99 नाम की उर्दू सीरीज़ का, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने पिछली हमारी 2 नशस्तों में अल्लाह ताला की अजीम सिफत अर रब पर गुफ्तगू की। इसके पहले कि मैं अर रहमान की सिफत पर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करूं, बड़े ही मुख्तसर अंदाज़ में अर रब के बारे में जो हमने गुफ्तगू की थी उसकी आप लोगों को मुख्तसर अंदाज़ में याद दिहानी कर दूं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, मैंने बताया कि कुरान पाक के 114 सूरतों की जो शुरुआत की सूरह फातिहा से, उसकी पहली आयत में अपना तारुफ देते हुए अल्लाह ने फरमाया कि मैं रब्बुल आलमीन हूँ, मैं तमाम कायनात का अकेला रब हूँ। और मैंने बताया कि रब का लफ्ज़ अरब लोग अपने पालने वाले के लिए इस्तेमाल करते थे, अपने मालिक के लिए इस्तेमाल करते थे, अपने बादशाह के लिए भी इस्तेमाल करते थे, लेकिन अर रब, रब वो लोग किसी भी इंसान को पुकारते थे, अर रब ये सिर्फ अल्लाह ताला है। और उसके ज़िमन में मैंने बताया कि कायनात में कोई भी ज़ात अर रब उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक के उसके अंदर 3 खसूसियात जमा ना हो जाएं, 3 मेन फीचर्स जब तक एक जगह उसमें जमा ना हो जाएं वो अर रब ज़ात बन ही नहीं सकती। एक, कोई चीज़ नहीं है उससे कोई चीज़ की तख्लीक करना, कुछ है ही नहीं और तख्लीक की शुरुआत करना, टू ओरिजिनेट ए क्रिएशन, फिर जो कुछ पैदा किया उसका मुकद्दर बनाना और जो कुछ उसका मुकद्दर बनाया तब तक के वो मुकद्दर के तहत उसका वक्त पूरा ना हो जाए, उसके ज़िंदा रहने का, उसकी हिफाजत का साजो सामान उसके लिए मुहैया करना, और ये 3 चीज़ें सिवाय अल्लाह के कोई भी कायनात के लिए कर ही नहीं सकता। फिर मैंने साथ में बताया कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक की सूरह फुस्सिलत, सूरह नंबर 41 की आखिरी आयत, आयत नंबर 53, सूरह नंबर 41 आयत नंबर 53 में इंसानों को ये गवाही दी, खुद गवाही दी और फरमाया कि मैं खुद गवाह हूँ इस बात पर कि बहुत जल्द ऐ इंसानों मैं तुम लोगों को
आसमान के दूर कोनों में और खुद अपने अंदर अपनी निशानी दिखाऊंगा, यहां तक कि तुम लोगों को यकीन हो जाए कि ये कुरान अल्लाह की तरफ से हक है। और फिर इस ज़िमन में मैंने कुछ वो चीज़ें जो इंसान ने हालिया दिनों में दरियाफ्त की, कायनात की कई चीज़ें, और फिर चौंक गया इंसान उनको दरियाफ्त करके, फिर हमारे खुद जान के अंदर, हमारे इस जिस्म के अंदर अल्लाह के बेशुमार नेमतें जो अल्लाह ने अता की उनका तज़किरा किया, और आप लोगों को इस बात का एहसास दिलाने की कोशिश की कि सिवाय अल्लाह ताला के इन सब चीज़ों को कोई पाल ही नहीं सकता। और इन तमाम चीज़ों को पालने अल्लाह के अलावा जो कुछ है वो आलमीन है, वो कायनात है, और इस पूरी कायनात को, आलमीन को पालने के लिए अल्लाह को किसी और की मदद की, सहारे की, उसको याद दिलाने की, उससे सिफारिश करने की, उसको शिफात करने की ज़रूरत ही नहीं है। अल्लाह खुद अपने मखलूक को पालता है, क्योंकि अल रब की सिफत में खुद ये मौजूद है कि वो तकदीर लिखता है अपनी पैदा की हुई चीज़ों का। जब अल्लाह ने खुद तकदीर लिख दी है तो कोई दूसरों को उसको उस तकदीर को याद दिलाने की ज़रूरत ही नहीं है। माशाल्लाह, इस मुख्तसर सी गुफ्तगू को अर रब के बारे में याद दहानी के बाद आज की जो हमारी टॉपिक है या उनवान है वो अल्लाह की एक अजीम सिफत अर रहमान से मुतालिक है। माशाल्लाह, कुरान पाक में अल्लाह ने 114 सूरे नाजिल फरमाए, और अगरचे कि मेरे उनवान से ताल्लुक़ रखने वाली चीज़ तो नहीं है, फिर भी आप लोगों के इल्म में इजाफा करने के लिए साथ ही साथ बताता चलूं कि जब हम ये कुरान मजीद को पढ़ते हैं तो अक्सर हम हिंदुस्तान में रहने वाले या हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश वगैरह में जिसकी ज़बान अरबी मदर टंग नहीं है, मादरी ज़बान नहीं है, हम लोग इसको 30 पारों की शक्ल में पढ़ते हैं। 30 पारे हैं कुरान में, कितने पारे हैं हम बोलते हैं कि 30 पारा हैं। लेकिन कभी गौर कीजिए कि पा अरबिक का अल्फ़ाबेट नहीं है, अलीफ बा पा उर्दू का अल्फ़ाबेट है, पा अरबी ज़ुबान में आता ही नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पारा कोई चीज़ ही नहीं थी। पारा खुलफ़ाए राशिदीन के दौर के बहुत बाद, जब फारिस में, पर्शिया में इस्लाम फैला, जो आज का ईरान, इराक, ये पूरा इलाका है, जब यहाँ इस्लाम फैला तो हुफ्फाज़े कुरान की सहूलत के लिए उस ज़माने के कुछ उलमा अकराम ने, और बाज़ लोगों का कहना यह है कि हज्जाज बिन यूसुफ के बाद ये हुआ कि पारों की शक्ल में कुरान को 30 हिस्सों में बांटा गया। वरना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब सहाबा कुरान मजीद को हिफ्ज करते तो वो लोग उसको मंजिल या सूरा या आयात की शक्ल में याद करते। तो इस कुरान पाक में अल्लाह ने 114 सूरतें नाजिल की और लगभग 6666 आयात हैं कुरान के अंदर, अबाउट 6666 आयात एंड 114 सूरास। दूसरी किताबें, जैसे आप अगर बाइबल पढ़ेंगे या वेद शास्त्र वगैरह पढ़ेंगे, तो हम लोग इसमें अक्सर चैप्टर, हिम, वर्स, श्लोका, मंत्र इस तरीके से बोलते हैं, या बाब और सतर इस तरीके से बोलते हैं। लेकिन अल्लाह ने कुरान पाक में मखसूस तौर पर जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वो हैं सूरा और आयत। और बाज़ उलेमा अकराम का कहना ये है कि कुरान की सूरतों को अंग्रेज़ी में चैप्टर बोलना जायज़ नहीं है, क्योंकि चैप्टर में होता यह है कि आप लोग या हम लोग जब स्कूल को गए या कॉलेज को गए और हमारी इंग्लिश टेक्स्ट बुक होती है तो उसमें चैप्टर्स होते हैं, साइंस की टेक्स्ट बुक में चैप्टर्स हैं, हिस्ट्री की टेक्स्ट बुक में चैप्टर्स हैं, तो चैप्टर एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर डील करता है, जबकि कुरान का सूरा एक ही उनवान पर पूरी गुफ्तगू नहीं करता। चंद आयतों के बाद उनवान बदल जाता है, चंद तिलावत की आयतों के बाद आप देखेंगे कि बिल्कुल अलग ही उनवान पर गुफ्तगू शुरू हो जाती है, तो यह चैप्टर नहीं हो सकता। और वर्स, वर्स कहते हैं, जैसा श्लोका वगैरह के लिए या बाइबल के लिए चैप्टर एंड वर्स कहते हैं, तो उलेमा ने इसकी भी ममानियत की है कि कुरान के लिए वर्स का इस्तेमाल हो, क्योंकि जनरली वर्स कहते हैं इंग्लिश पोएटिक स्टैंजा को, अंग्रेजी जुबान में वर्स कहते हैं जो पोएम के अंदर स्टैंजा होता है, वो पोएटिक स्टैंजास को वर्स कहते हैं। और चूंकि अल्लाह ने कुरान पाक में बहुत सारी जगहों पर कि ये कोई शायर का कलाम नहीं है, तो अब इसके लिए कोई ऐसा वर्ड यूज करना जो शायरी के कॉनोटेशन से मिलता जुलता है,
जो शायरी की पोएट्री की इस्तेलाह से मिलता जुलता है ये बेहतर नहीं है। खुद अल्लाह ने क्या इस्तेमाल किया, और लाजिम है अल्लाह से बेहतर किसी की जुबान हो ही नहीं सकती, अल्लाह से बेहतर किसी और का कलाम हो ही नहीं सकता। अल्लाह ने क्या कहा, सूरा और आयत कहा, और ये बहुत प्यारे माने की ये चीजें हैं दोनों भी। अरबी जुबान में आयत कहते हैं SIGN साइन को, साइन होता है ना, ये साइन से ही रोड पर सिग्नल होता है। सिग्नल में क्या होता है, अरे लाल लाइट, पीली लाइट, हरी लाइट। तो लाल लाइट पर लिखा नहीं होता है कि कार वाला भी रुके, ऑटो वाला भी रुके, रिक्शे वाला भी रुके, वो निशानी है। लाल लाइट खुलते जो कोई है वो सब रुक जाते हैं वहां पर। हरी लाइट आई तो उस पर लिखा हुआ नहीं होता कि अब कार वाला भी जाए, ऑटो वाला भी जाए, रिक्शे वाला भी जाए, बस वाला भी जाए। सिग्नल है वो, साइन है, हर कोई समझ जाता। तो निशानी, तो अल्लाह ने कुरान में आयात कहा, मेरी निशानियां हैं। निशानी को अकलमंद लोग समझते बोले अल्लाह ताला, और इसका इनकार कौन करते बोले, सिर्फ जालिम लोग इनकार करते इसका बोले। सूरह अनकबूत सूरह नंबर 29, तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपको लिखना और अपने सीधे हाथ से लिखना और पढ़ना आता तो ये जाहिल लोग कहते कि ये किताब आपने खुद लिखकर बना ली है। हरगिज नहीं, इसमें तो हमारी खुली आयात है, खुली आयत, खुली निशानियां हैं उन लोगों के दिल में रिफ्लेक्ट करने के लिए, तदब्बुर करने के लिए। वो लोग तदब्बुर करते हैं इस पे जो इल्म रखते हैं, और इनका इनकार सिर्फ जाहिल लोग, अनएडुकेटेड लोग करते हैं। देखिए, दो इंग्लिश में टर्म्स होते हैं, लिटरेट एंड एडुकेटेड। एक आदमी लिखना और पढ़ना तो जान सकता है, लेकिन उसके बावजूद वह एजुकेटेड नहीं होता। एजुकेटेड आदमी कौन होता है, वो सिर्फ लिखना पढ़ना जानता नहीं है बल्कि अपनी तालीम को जिंदगी में अच्छाई के लिए इस्तेमाल भी करता है। वो नाउ ही इज एन एजुकेटेड पर्सन। हम में से सबको मालूम है अच्छे अखलाक होना चाहिए। मुझे लिखने पढ़ने आता है, लेकिन अगर मेरे पास अखलाक अच्छे नहीं है तो आई एम नॉट एन एजुकेटेड पर्सन, मैं एक पढ़ा लिखा जाहिल हूं उस सूरत में। तो एजुकेटेड, तो अल्लाह ताला क्या करें, जो इल्म वाले लोग हैं, जो एजुकेटेड लोग हैं, ये लोग बराबर रिफ्लेक्ट करेंगे मेरी साइन को। इसका इनकार कौन करेंगे, जाहिल लोग इनकार कर देंगे। निशानी है मेरी तरफ से। तो यह है आयत या आयात, ये एक छोटा सा डेफिनेशन उसका। साथ में सूरा किसको बोलते हैं, सूरा अरबी जुबान में कहते हैं किसी भी चीज को घेर देना, बाउंड्री की तरह कोई चीज से घेर देना ताकि इसमें कोई दूसरे दाखिल ना हो जाए। ये आपकी एक प्रॉपर्टी है, आपका एक खेत है, तो आप उसकी एक बाउंड्री वॉल उठाते हैं या फेंसिंग करते हैं आप उसकी। तो फेंसिंग क्यों की जाती है, ताकि कोई भी ट्रेसपासिंग ना करे, जो उसका मालिक ना हो वो उसमें घुस ना जाए। अल्लाह ने कितने प्यारे अल्फाज इस्तेमाल किए, देखिए कुरान में सूरा और आयत कहा, मैंने मेरी निशानियों को सूरों से घेर दिया है ताकि कोई बातिल इसके अंदर दाखिला ही ना करे, माशाल्लाह। तो सूरा और आयत, तो कुरान में 114 सूरतें, 114 सूराज हैं, लगभग 6666 आयात हैं। अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक को जो पढ़ना हमको सिखाया वो खुद की मर्जी से नहीं सिखाया। सूरह क़ियामा सूरह नंबर 75, सूरह नंबर 75 आयत नंबर 16, 17, 18 और 19 में अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी जुबान को तेजी से ना फिराइए इसकी तिलावत के लिए, हम आपको इसकी तिलावत सिखाएंगे, इसका माना समझाएंगे, इसकी तिलावत सिखाएंगे, इसको याद दिलाएंगे और इसका माना समझाएंगे। अल्लाह ने कुरान के बारे में तीन चीजों की खुद जिम्मेदारी ले ली, यानी इसकी तजवीद और इसकी खिरात अल्लाह ने कहा है मेरे नबी मैं खुद सिखाऊंगा आपको जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए से। यानी जो खिरात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे और जो तजवीद थी कुरान की, ये गोया अल्लाह ने सिखाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए। हम इसको आपको तिलावत करना सिखा देंगे, इसको हिफ्ज करना, इसका जमा करना हमारी जिम्मेदारी पे, हम आपके जहन को खोल देंगे इसको हिफ्ज करने के लिए, और तीसरी चीज इसका माना भी हम आपको समझा देंगे, बोले अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो इस बुनियाद पर आप देखेंगे कि आज जितने मुसलमान दुनिया में कुरान की खिरात करते हैं, हम में से कई लोग जो आम मुसलमान हैं, ये मालूम ही नहीं है हमको कि जो हमारे खुरा होते हैं, खिरात के कॉम्पिटिशन होते हैं ना, खिरात के कॉम्पिटिशन में एक रूल फॉलो होता। वो रूल क्या है आप लोग ताज्जुब करेंगे अगर मैं बताया तो। कॉपीराइट, आज आप लोग बहुत आसानी से बोलते ना कोई भी चीज का कॉपीराइट है भाई इसका, तो गूगल का कॉपीराइट, एप्पल का कॉपीराइट, डेल का कॉपीराइट, ये कॉपीराइट्स होते हैं, मतलब उनके सिवा वो पेटेंट है उनका, उसको कोई दूसरा इस्तेमाल कर ही नहीं सकता। आप लोग ताज्जुब करेंगे अगर मैं आप लोगों को एक बात बताऊंगा, हिस्टोरिकली, तारीखी एतबार से
कुरान के नुजूल के पहले दुनिया में कॉपी राइट की कोई चीज मौजूद नहीं थी। यह पहली मर्तबा मखसूस तौर पर अल्लाह के नबी ने कॉपी राइट का सिस्टम बताया, यह कलाम अल्लाह है, इसमें मेरी भी बात दाखिल नहीं हो सकती, एक्सक्लूसिव कॉपी राइट है अल्लाह ताला के लिए। सहाबा ने फिर तरबियत की, यह नबी का कौल है, अबू बकर का भी कौल उसमें नहीं आ सकता रजी अल्लाह ताला का, कॉपी राइट। सहाबा का कौल आ गया तो अइमा ने तरबियत की, ताबईन ने, ये सहाबा का असर है, इसमें हमारा कॉल नहीं आ सकता। समझ रहे हैं आप लोग? तो कॉपी राइट का कॉन्सेप्ट इससे पहले आप लोग किसी भी रिलीजन में या एकेडमिक फील्ड में कभी भी नहीं देखेंगे। कॉपी राइट का कॉन्सेप्ट शुरू हुआ, ये कॉपी राइट के कॉन्सेप्ट में जो खिरातें होती है, खिरा होते हैं हमारे पास, खुरा होते हैं, आज जितने भी खुरा हमारे मस्जिदों में पढ़ाते हैं, इनके पास जो खिरात का सर्टिफिकेट मिलता, आप ताज्जुब करेंगे, उनके सर्टिफिकेट ओरिजिनल जो कॉपी रहती है उनको जो आती, एक है उनको सर्टिफाइड है भाई इन्होंने खिरात कर लिए, उनकी जो ओरिजिनल कॉपी होती है उस पे इनके उस्ताद का नाम रहता, उन्होंने किससे सीखे उनका नाम, उन्होंने किससे सीखे, आखिरी में जाके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलता होना। अगर 10 के अलावा 11वें तरीके से कोई खिरात करा, उम्मत मुस्लिमा के उलेमा उसको कबूल नहीं करते, जायज ही नहीं है, क्योंकि ऐ नबी हम आपको इसको पढ़ना सिखा देंगे बोले अल्लाह ताला। तो कोई दूसरा कर ही नहीं सकता अपनी मर्जी से, मैं मेरी मर्जी से मेरी लहन से पढ़ा, मेरी बहुत प्यारी आवाज है, पढ़ ले तू अपनी जगह, खिरात में नहीं आ सकता हो। खिरात के लिए वो 10 किस्म ही होना जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाए, उसके अलावा खिरात ही नहीं हो सकती, वो जायज ही खिरात नहीं है हमारे पास। समझ गए आप लोग? इतनी हिफाजत हुई इस कुरान पाक की, कॉपी राइट की हद देखो आप, बाकी के कलाम के अल्फाज तो सेफ हो ही गए, खिरात भी सेफ की गई उसकी माशाल्लाह से। समझ गए आप लोग? तो खिरात भी सेफ है। इसका मतलब क्या हुआ कि आज अगर हमारे पास कुरान पढ़ी जाती है मुसलमानों में, तो ये बाइबल या वेदा की तरह नहीं है। बाइबल और वेदा में क्या होगा, कोई मंदिर के पंडित जी अपनी मर्जी से पढ़ेंगे आवाज में, कोई और जगह किसी और तरीके से, बाइबल कोई किसी तरीके से पढ़ेगा। इनसे पूछा जाए क्या जीसस क्राइस्ट ने ऐसे पढ़ा, उसका जवाब नहीं दे सकते। इनसे पूछा जाए क्या वेद जिसके ऊपर मनु पर आई थी उन्होंने ऐसा पढ़ा, उसका कोई जवाब नहीं दे सकता। और ये बात, इस बात का एहसास दिलाने को है, किसी को गिराने को नहीं है। अगर मैं एक अपनी सच्चाई बता रहा हूं तो इसका मतलब मैं दूसरे को नहीं गिरा रहा हूं, बल्कि दूसरे को समझा रहा हूं कि हम जिस चीज को मानते हैं अंधी तकलीद नहीं है हमारे पास, हम जिस किताब को मानते हैं उसकी किस हद तक हिफाजत हुई। अरबिक के ये जो हरूफ है, आप दुनिया के किसी भी मुसलमान के घराने में जाके देखो, जर्री भी रद्दोबदल नहीं है उसके अंदर। खिरात जो होती है इतनी परफेक्टली हिफाजत की गई है, खिरात की तजवीद की हिफाजत है, ये तमाम चीजों की हिफाजत है। ये पूरा क्यों बता रहा हूं, ताकि आप लोगों को ये पता चले कि जब आप और मैं कुरान पढ़ते हैं तो ता कयामत आपकी मेरी मर्जी या मेरे बाप की मर्जी चली नहीं सकती इसमें, सिर्फ अल्लाह की मर्जी, अल्लाह के नबी जो तरीके से बताए चलने वाली है इसमें, यह अच्छी तरीके से याद रख लीजिए। दूसरी चीज, कुरान पाक के बारे में प्यारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको तरबियत की। क्या तरबियत की? जब भी कोई कुरान पाक की सूरत को शुरू करना है तिलावत करना, तो तुमको चाहिए कि शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लो। क्या पढ़ लो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से, अल्लाह के नाम से। अल्लाह कैसा है? अर्रहमान अर्रहीम है। तो 114 जो सूरतें हैं कुरान की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें से 113 सूरतों की तिलावत शुरू करते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा करते थे, लेकिन सूरह तौबा पढ़ते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ते थे। नतीजा ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वजह बताई, ना सहाबा ने उसकी वजह पूछी, ना अइमा अकराम यानी ताबईन तबे ताबईन या मुहद्दिसीन ने उसकी वजह बताई। हम खामोशी क्यों? मिसाल के तौर पर भाई, आप लोग फजर की नमाज 2 रकत जोर से पढ़ रहे हैं, जोहर आहिस्ता से क्यों पढ़ रहे हैं? आप में रीजन सिर्फ इतना ही देते, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही तरबियत की हमारी, इसके अलावा कोई जवाब ही नहीं है उसका। कोई जवाब हो सकता? फजर में 2 क्यों पढ़ रहे हैं, मगरिब में 3 क्यों पढ़ रहे हैं? एक ही जवाब है उसका, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। आप कोई दूसरा जवाब ही नहीं दे सकते इसके लिए। इसी तरह सूरह तौबा पर आप क्यों नहीं पढ़ रहे? नहीं मालूम, हमारे नबी ने यह सिखाया, हम यही तरीके से पढ़ रहे हैं। इसके अलावा हमारे पास, हाँ, बाज़ उलेमा उसके कुछ जवाब देने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनका जवाब 100% सही हो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये उनका अपना ख्याल है। हदीस से या कुरान की कोई आयत से नहीं बताया गया कि सूरह तौबा पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तिलावत क्यों नहीं होती, और सहाबा भी नहीं पूछे। और उलेमा एक बड़ी प्यारी बात नसीहत करते हैं इस उम्मत को,
जो सवाल सहाबा नहीं किए का मतलब वो गैर जरूरी है हमारे लिए। जरूरी होता तो पक्का सहाबा पूछ लेते थे, सहाबा ने पूछा का मतलब उम्मत के लिए वो जरूरी नहीं है। अब सवाल समझ गए कि नहीं समझ गए माशाल्लाह। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू होता, तो इस हिसाब से अर रहमान और अर रहीम 113 सूरतों के शुरुआत में आ गया, बराबर। अच्छा, सूरह तौबा के शुरुआत में नहीं आया, लेकिन सूरह नमल सूरह नंबर 27, सूरह नंबर 27 की आयत नंबर 30, आयत नंबर 30 में अल्लाह ने जिक्र किया कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जब मलिका को खत लिखा तो उन्होंने खत लिखते हुए लिखा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो उन्होंने खत के ऊपर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा। तो यहां पे एक मर्तबा और आ गया, तो जुमला कितने मर्तबा आ गया, 114 मर्तबा, जिसमें से 113 मर्तबा कुरान की तिलावत के सूरों के शुरुआत में हो गया। उसके अलावा अल रहमान जो कुरान में सिफत अल्लाह की इस्तेमाल हुई है, नाम अल्लाह का इस्तेमाल हुआ है, वो 57 टाइम्स कुरान के अंदर इस्तेमाल हुआ। ये तो सूरों की शुरुआत में हो गया 113 मर्तबा, लेकिन कुरान मजीद के अंदर कितने बार इस्तेमाल हुआ, 57 टाइम्स। गफूरुर रहीम, अर रहमान, अल्लमल कुरान, अर रहमान बिस्मिल्लाह रहमान रहीम के बाद आ रहा। तो कुरान के अंदर अर रहमान की सिफत कितने बार आई, 57 टाइम्स आई, जबकि अर रहीम की सिफत एग्जैक्ट उसके डबल आई, 114 टाइम्स आई, 114 मरतबे आई। इसकी वजह क्या हो सकती है, तो उसके बारे में मुफस्सिरीन कुरान और उलेमाए किराम फरमाते हैं, अर रहमान ये जो सिफत है, जैसा अल्लाह ने कहा रब्बुल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं तमाम आलमों का रब हूं, तो आलमों में इबलीस भी आ गया, शैतानों की टोली आ गई, उसके अंदर जिन्नात आ गए, उसके अंदर अल्लाह के नाफरमान गुनहगार आ गए, जहन्नमी आ गए, खुद जहन्नम उसके अंदर आ गई, हर चीज आ गई। इन सब को जो अल्लाह ताला की सिफत अल्लाह इस्तेमाल करते हैं इनके लिए, वो अर रहमान की सिफत है, जबकि अर रहीम की सिफत अल्लाह ताला अपने मोमिन बंदों के लिए, खास तौर पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये मखसूस सिफत है, कितने बार आई, वो डबल आई अर रहमान की। ये मुख्तसर इसका तारुफ। साथ में रहमत का जब लफ्ज आता तो आप लोगों के दिल में डर होता या एक अंदर से खुशी की फीलिंग आती, लाजिम है। रहमत का जो लफ्ज है वो मोहब्बत से भी ज्यादा माने का होता। मोहब्बत, मैं कई चीजों से मोहब्बत कर सकता हूं, मैं ये माइक से भी मोहब्बत करता हूं, मैं कारपेट से भी मोहब्बत करता हूं, कारपेट पर कोई चीज गिरी तो उसको फौरी पोछने लगाता हूं, लेकिन वो कारपेट की मोहब्बत, माइक की मोहब्बत मेरे मम्मी की मोहब्बत के बराबर थोड़ी रही थी, ऐसा कोई भी नहीं करता। ऐनक से मोहब्बत है मेरे को, रहम बहुत बड़ा हिस्सा होता। मैं माइक पे रहम नहीं खाता हूं, मेरी माँ पे रहम खाता हूं। मेरे माँ बाप कई दूसरे चीजों से मोहब्बत करते, औलाद पे रहम खाते। ये रहम तो एक ऐसी कैफियत जो मोहब्बत से भी, यानी मोहब्बत जहां खत्म होती वहां पे रहम शुरू होता एक मानों में। ये इसको समझने के लिए अगर मैं आप लोगों से एक सवाल करूं, इस जमीन पर अगर आपको अल्लाह की रहमत की सबसे प्यारी निशानी इंसानों के बीच में अगर आपसे पूछा जाए आपके लिए कौन है, तो आपका जवाब क्या है, यूनानिमस है, क्या है, नहीं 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 हमारे बीच में नहीं है, हमारे अब जो बीच में जो लोग हैं, माँ है। कौन है, नहीं कुरान इंसान नहीं है, कोई कुरान बोले, इंसानों में बोल रहा हूं मैं, कोई दो राय है इसमें, अगर किसी का इख्तलाफ राय है तो हाथ उठाओ। अगर अल्लाह ताला की तरफ से रहमत की निशानी के तौर पे इंसानों के बीच में, हमारे बीच में द फर्स्ट पर्सन पे जिसको रिफर करूंगा कौन है वो, अच्छा फितरत में है, ये हमारी फितरत में है। मासूम बच्चा रहता, छोटा बच्चा, 4 महीने का, 5 महीने का बच्चा, 2 महीने का बच्चा, 3 महीने का बच्चा, मां और बाप दोनों के साथ बड़ा हो रहा, रोना आया तो चिपकता किसको, थोड़ा होश में आया तो भागता किसका, हालांकि बाप भी है। अच्छा बाबा के अलावा चिच्चा को देखेगा, दादा को देखेगा, ताया को देखेगा, मामू को देखेगा तो बाबा का ना जाएगा, लेकिन मां और बाप एक जगह है तो किसके पास जाएगा। ये क्यों इतनी बार बोल रहा हूं मालूम है, मां का जो अरबी में लफ्ज है वो है उम्मी, बोलते ना मेरी मां, अबू
अरबी जुबान में सिर्फ माँ को नहीं बोलते, इतना प्यारा लफ्ज है अरबी का ये जो माँ के लिए इस्तेमाल होता है अरबी में, बोलते हैं ऐसी जगह जहां पे मेरी जरूरत का सामान रखा हुआ रहता, कोई ऐसी जगह जहां मेरी, एनी प्लेस वेयर द नीड्स फॉर माय लाइफ और ऑफ माय लाइफ आर प्लेस्ड। मासूम बच्चे के लिए कहा है माँ, फौरी पार्किंग कहां करता उन्हें, माँ के पास करता पार्किंग फौरी, उसकी जरूरत की चीजें वहीं मिलती उसको। फिर उमर अभी में किसको बोलते मालूम है, ऐसी जगह या ऐसी शख्सियत, खुशी में भी उसके पास ही पहले दिल जाना बोलना, गम में भी पहले उसको चिपक जाना बोलना। बच्चा रोया तो किसको चिपका, बहुत खुश हो गया अभी तो किसको लपटा, माँ को। है ये अल्लाह की रहमत की निशानियों में इंसान के बीच में अल्लाह ने जो सबसे अजीम नेमत रखी वो उसकी माँ है। बाप का मुकाम अपनी जगह है, बाप बड़ी चीज है, लेकिन माँ का मुकाम इस्लाम में बहुत अहमियत रखता है। अब औरतों के हुकूक के ऊपर बोलते ना, दुनिया का कोई मजहब उठा के बताओ जो औरत को यह मुकाम दिया, किस हद तक मुकाम दिया। सही अल बुखारी जिल नंबर 8, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला के बाद और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मैं सबसे ज्यादा मोहब्बत का हक किसके लिए रखता हूं। फरमाया तेरी तेरी मां के लिए रखता है। पूछा या रसूल अल्लाह उसके बाद, कहा तेरी मां के लिए रखता है। तीसरी बार पूछा उसके बाद, कहा तेरी मां के लिए रखता है। तीनों भी बार कहा तेरी मां के लिए वो मुकाम रखता है। तो चौथी बार कहा कि बाप के लिए, यानी औरत को, मां को, मदर गेट्स 3 degrees ओवर द मैन दैट इज द फादर। उसको बाद लोग अच्छे तरीके से समझाते हुए बोलते हैं कि गोल्ड मेडल भी मां को गया, सिल्वर मेडल भी मां को गया, ब्रॉन्ज मेडल भी मां को गया, बाप को क्या मिला, तसल्ली के लिए चल ये तू रख ले बोले ऐसा, माशाल्लाह कंसोलेशन प्राइज बोलते उसको, चल तू भी खुश हो जाए रख ले के। औरत को 3 गुना ज्यादा मिल गया। एक और सही हदीस में क्या आया, तुम्हारे मां के कदमों के नीचे जन्नत है बोले अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मां के कदमों के नीचे जन्नत है का मतलब क्या होता मालूम है, कि उसके सामने तन के मत चलो, ढूंढो जन्नत वहां नीचे है तुम्हारी, अपनी आंखों को नीची रखो, उसके साथ नर्म गुफ्तगू के साथ रहो, उसके साथ बड़ी आवाज में गुफ्तगू मत करो। ये तो कुरान की डायरेक्ट आयत भी है ना, सूरह बनी इसराइल सूरह नंबर 17 आयत नंबर 21 से 24 जब आप पढ़ते तो आयत नंबर 22 और 23 में खास तौर पे हुक्म आया और अल्लाह ने क्या फरमाया, दुआ करो अपने मां बाप के हक में, दोनों के हक में दुआ करो। क्या दुआ करो, रब्बिरहमहुमा, रहम का बड़ा है देखो, रब्बिरहमहुमा, रहम करिए इन दोनों पे आए मेरे अल्लाह, जिस तरह इन्होंने मुझे बचपन से पाल पोस कर बड़ा करते हुए रहम किया। देखिए यहां पे रहम का लफ्ज याद रखना अभी, हाँ रहमान पे अभी नहीं आया, पर मैं बता रहा हूं अभी, खाली मां है। अच्छा वूम्ब होता ना, वूम्ब ऑफ ए मदर, वूम्ब ऑफ ए फादर रहता, कभी सुने बाबा को वूम्ब रहता, पक्का बोलो नहीं रहता। मां का जो आप पेट है जिसमें बच्चा रहता ना, उसको इंग्लिश में क्या बोलते, WOMB, वूम्ब। उसको अरबी में क्या बोलते मालूम है, रहीम या रहमा बोलते, दो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, रहीम या रहमा। सही अल बुखारी वॉल्यूम नंबर 8 हदीस नंबर 5987, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह कहते हैं, क्या कह रहे हैं, देखिए अल्लाह ताला, अल्लाह कहते हैं मैं अर रहमान हूं और मैंने रहम पैदा किया, मैं क्या हूं और मैंने मर्द के पेट में पैदा किया, औरत के पेट में पैदा किया, बाप के पेट में पैदा किया, मां के पेट में पैदा किया। किसको बोलते बोला मैं अभी, नहीं नहीं नहीं, क्या माने में है, ऐसी चीज या ऐसी जगह जहां आपके जरूरियात रख दिए गए। उम्मुल खुरा, मक्कतुल मुकरमा को बोलते ना उम्मुल खुरा, उम्मुल खुरा माने जो शहर की मेन जरूरियात है, तमाम शहरों की मेन जरूरियात वाला शहर असल मक्का है बोले। शहर कई होंगे, मदीना भी शहर है, बाकी सब शहर है। उम्मुल खुरा किसको बोले, क्योंकि साहेब मदीना कौन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज करना है तो कहां आना पड़ा, उम्मुल खुरा। हम सब हज के लिए कहां जाते हैं, उम्मुल खुरा बोले।
तमाम शहरों की माँ है बोले काबतुल्ला को, यानी कि मक्कतुल मुकरमा को अल्लाह ताला। इसी तरह सूरह फातिहा को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुद दुआ कहा। तुम जितनी भी दुआएं मांगते हो उसकी जो असल दुआ, असल जो मांगना है वो सूरह फातिहा में, एक्चुअल जो नीड है तुमको मांगने की तुम्हारी वो सूरह फातिहा में। सूरह फातिहा को उम्मुल कुरान बोले, पूरी कुरान में जो कुछ है उसका मेन मैटर कहा है, सूरह फातिहा में है बोले। समझ रहे हैं उम कितने अहम माने में आता। तो आप वही लफ्ज किसको पुकार रहे हैं, अब मां को उम बोल रहे हैं क्योंकि जरूरियात पूरे वहां है। मां के किस हिस्से में आप थे, रहमा में थे। इसी रहम के बारे में बड़ी अहम हदीस है। जो लोगों के दिमाग में यह है कि इस्लाम जो है बहुत ही कट्टर किस्म का मजहब है, एक कट्टरपंथी धर्म है, या एक बहुत ही एट्रोसिटीज कमिट करने वाला रिलीजन है, तो ये हदीसें सुनिए। अल्लाह ताला की जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और कुरान की आयत उससे भी बढ़कर, कुरान की आयत अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान पाक में फरमाते हैं सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सूरह नंबर 47, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का सूरह है, सूरह नंबर 47 की आयत नंबर 22 में अल्लाह ताला, आज के हालात में तो बड़ी प्यारी आयत है, क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला, और अगर मैं इनको जमीन की हुकूमत दे दूं, अगर मैं तुम में से किसी को जमीन की हुकूमत दे दूं तो क्या तुम लोग जमीन पर फसाद बर्पा करोगे। विल यू क्रिएट मिस्चीव ऑन अर्थ, विल यू क्रिएट परसिक्यूशन ऑन अर्थ ऑफ इनोसेंट पीपल, विल यू क्रिएट ऑपरेशन ऑन अर्थ, क्या जुल्म करोगे दूसरों के ऊपर इस जमीन के ऊपर, अगर मैं तुमको ताकत दे दिया इस जमीन के ऊपर। और जो रिश्ते मैंने जुड़ाने का हुक्म दिया है क्या तुम उनको तोड़ते फिरोगे। थोड़ी सी मैं जमीन पे ताकत दे दिया, हुकूमत दे दिया, तो तुम उसका नाजायज इस्तेमाल करेंगे, मासूमत पे जुल्म करेंगे, आपस के रिश्ते तोड़ लेंगे, कल तक जो एक दूसरे को भाई भाई बोल रहे थे उनको काट के फेंकेंगे तुम, तो ये फसाद करेंगे क्या पूछे। समझ रहे, तो अल्लाह ताला क्या बोल रहे हैं, रिश्ते तोड़ने के ऊपर मना कर रहे हैं। इसी तरीके से पूरी कुरान मजीद में जब आप सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 177 पढ़ते हैं, इसको आयतुल बिर भी कहा जाता है। बिर अरबी में कहते हैं बहुत बड़ी नेकी को। तो नेकियां तो इंसान कई करता है, सबसे बड़ी नेकी क्या है उस आयत में अल्लाह ने तफसील से बताई। उसमें अल्लाह ताला ने खैरात का जिक्र किया, कुरान पाक में बेशुमार मुकामात पर खैरात का जिक्र आया। अल्लाह ताला जब कभी खैरात का जिक्र करते हैं तो हुक्म देते हैं कि तुम्हारे जो करीबी हैं उनसे शुरू करो, सबसे मेरे करीबी। अगर तुम आज सीईओ ऑफ गूगल बन गए और तुम्हारा दूसरा भाई यहां पे ऊबर कार चला रहा, अब कोई इक्वेशन है तुम्हारी कमाई में उसकी कमाई में, तो जब तुमको देने की जरूरत है, यू वॉन्ट टू गिव इन चैरिटी, तो सबसे पहला हक जो सबसे तुम्हारे करीब है उसका बनता। घर में झांको, रिश्तेदारों में झांको, खानदान वालों में झांको, और उनको पहले मदद करो ताकि वो अपलिफ्ट हो वहां से। समझे, ईताई जिल खुरबा सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 90 और 91, सूरह नंबर 16 सूरह नंबर 90 और 91, कोई मुसलमानों की मस्जिद ऐसी नहीं है जहां जुमे के खुतबे में यह पढ़े बगैर मुसलमान ठहरता खुद नमाज पढ़ने को। यह आखिरी आयत है जो पढ़ी जाती है हर जुमे के खुतबे में। इन्नल्लाह यामुरु, अल्लाह तुम्हें हुक्म देते हैं, इंसाफ का हुक्म देते हैं, दूसरों के साथ अच्छे रवैये का, टू बी काइंड टू अदर्स, व ईताई ज़िल क़ुरबा एंड टू गिव इन चैरिटी टू द नीडी हु आर नियरेस्ट इन योर फैमिली टू यू और इन योर फ्रेंडशिप टू यू, करीबी लोगों से। अच्छा, खैरात देने से रिश्ता टूटता या बनता, बराबर। देखिए, हमारे पास कई लोगों के पास एक कॉन्सेप्ट बैठ गया आज के दौर में, ह्यूमैनिटी फर्स्ट, ह्यूमैनिटी। अच्छा जुमला है। मैं एक साहब को पूछा, नहीं भाई नेशनैलिटी फर्स्ट, नेशन को छोड़ो, लॉजिकल है, नहीं समझे। नेशनैलिटी बोला तो नेशन नहीं है, तो नेशनैलिटी किधर से रहती, नेशन के बगैर नेशनैलिटी रह सकती नहीं, वो इंडिया ऑफ इंडिया छोड़ो, नेशनैलिटी फर्स्ट। अबे तू कौन से नेशन का है वही आइडेंटिफाई नहीं कर रहा, तो नेशनैलिटी कौन सी है रे भाई तेरी अभी, है समझ रहे ना, ह्यूमैनिटी फर्स्ट। अबे तू पैदा करने वाले रब को ही नहीं पहचाना तो कौन सी ह्यूमैनिटी की बात कर रहा, ये शैतानी झूठा जुमला है ये। ह्यूमैनिटी में बगैर रब को पहचाने कहीं की ह्यूमैनिटी, मैं नेशन को नहीं पहचानूंगा तो मेरी नेशनैलिटी क्या काम की है।
नेशन से मेरी पहचान है, रब से इंसान की पहचान है। वो रब को ही नहीं पहचान रहा तो कौन सी ह्यूमैनिटी की बात कर रहा, समझ रहे ना। तो ऐसे उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान पाक में जब तरजीहात दिए हमको तो रिश्ते कायम करने का बड़े जोर से हुक्म दिए, बहुत सख्त हुक्म आया। इसमें खास तौर पर सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 8 हदीस नंबर 5987, प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं देखिए, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह ने जब सबको पैदा कर दिया और फिर रहम को पैदा किया, किसको, रहम मतलब वूम्ब को पैदा किया, किसको पैदा किया, सिर्फ औरत का, औरत का वो पेट बच्चेदानी और जहां पे बच्चा ठहरता प्रेगनेंसी में उसको पैदा किया, तो उसने अल्लाह से कहा, उसने किसने, रहम ने अल्लाह से कहा कि मैं आपकी पनाह मांगता हूं इस मुकाम पर आपसे दुआ मांगने के लिए। अल्लाह यानी उन्हें अल्लाह ताला को बोल रहा कि कहीं अल्लाह आपकी शान में कोई गुस्ताखी तो नहीं हो रही, मैं आपसे एक दुआ मांगना चाहता हूं मेरे रब। गौर से सुनिए कितनी प्यारी हदीस है, मैं आपसे एक दुआ मांगना चाहता हूं मेरे रब। अल्लाह ने कहा मांग मुझसे, क्या दुआ मांगना चाहता है। अल्लाह से उसने कहा ए अल्लाह, इस दुनिया में जब मैं डाला जाऊं, इस दुनिया में जब मैं भेजा जाऊं, जो लोग मुझसे रिश्ता तोड़ देते हैं, जो लोग मुझसे रिश्ता तोड़ते हैं ए अल्लाह आप उनसे रिश्ता तोड़ दीजिए बोला, और जो मुझसे रिश्ता जोड़ते हैं आप उनसे रिश्ता जोड़िए बोले। समझ में आया, जो मुझसे रिश्ता तोड़े आप उनसे रिश्ता तोड़ दीजिए, जो मुझसे रिश्ता जोड़े आप उनसे रिश्ता जोड़िए। और अल्लाह ने जवाब देकर कहा कि ऐ रहम, जिसने तुझसे रिश्ता जोड़ा, जिसका मैंने हुक्म दिया, मैं उससे राजी हो जाऊंगा, और जिसने तुझसे रिश्ता तोड़ा जबकि मैंने रिश्ता जोड़ने का हुक्म दिया तो मैं उससे नाराज हो जाऊंगा। बोले मैं उससे, जिसने तुझसे रिश्ता जोड़ा, जिसको मैंने जोड़ने का हुक्म दिया, अल्लाह अकबर, माफ करना, आखिरी सा क्या देखिए, ऐ रहम, जिसने तुझसे रिश्ता जोड़ा, जिन रिश्तों को मैंने जोड़ने का हुक्म दिया तो मैं उससे जुड़ जाऊंगा, मैं जुड़ जाऊंगा बोल रहे अल्लाह ताला। और जिसने रिश्ते को तोड़ा जो मैंने जोड़ने का हुक्म दिया तो मैं भी उससे टूट जाऊंगा बोल रहे, समझ गए। ये अल्लाह ताला की रहमत है जो अल्लाह चाहते हैं कि बंदे आपस में एक दूसरे के साथ विथ ऑल द डिफरेंसेस येट आपस में भाईचारगी और मोहब्बत और खुलूस के साथ इस नजरिए से रहें जो सूरह निसा की आयत नंबर 1 में आया। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 1, या अय्युहन नास ओ यू मैनकाइंड, ए इंसानो, इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व अंसा, हमने तुम सबको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया, और या अय्युहन नासु तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, ए इंसानो डरो अपने रब से जिसने तुम सबको एक जान से पैदा किया और उसका जोड़ा बनाया और उससे कई मर्द और औरतों को फैला दिया। फिर अल्लाह ताला ने क्या कहा, आखिरी आयत क्या कहा है, अल्लाह की जात से डरो जिसका नाम लेकर तुम आपस में एक दूसरे के रिश्तेदार बनते हो। जब रिश्ता बन गया तो अब रिश्ता तोड़ना नहीं चाहिए हम लोगों को, समझ गए आप लोग। ये रहमत का हिस्सा है। सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 107 में अल्लाह ने क्या कहा, वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ मेरे नबी, मैंने आपको नहीं भेजा मगर तमाम आलमों के लिए मर्सी, रहमत बनाकर भेजा। डॉक्टर मर्सी है या पनिशमेंट है हमारे लिए, डॉक्टर सोते ना, डॉक्टर हमारे लिए मर्सी है या पनिशमेंट है, हार्ट सर्जरी करने वाला डॉक्टर मर्सी है या पनिशमेंट है, आपकी बॉडी की सर्जरी करने वाला मर्सी है या पनिशमेंट है। आप जब डॉक्टर के पास जाते तो टोटल आप उसके हवाले होके बोलते, जो आप समझ रहे हैं जिससे मेरी जान बचती करो मेरे साथ बोलते, किसी और को ब्लेड लगाने देते, अटेम्प्ट टू मर्डर में बुक हो जाता हूं ना, कोई दूसरा लगा आता हूं, होता नहीं होता। डॉक्टर होता वहां तो खुद से जाते, काटो साहब कहां से काटते मेरे को बोलते, तो उन्हें आपका लाइफ सेविंग है। इसी की तरीके से इस्लाम ने बताया, जब अल्लाह ताला जिहाद का हुक्म दिए, खिताल का हुक्म दिए, दुश्मनों को मारो बोले, मिस्चीफ मॉन्गर्स को मारो बोले, ये अल्लाह की तरफ से जुल्म नहीं है। सजा रखे, कई की सजा रखे, चोरी पर सख्त सजाएं, जिना पर सजाएं, कत्ल पर सजाएं, जब ये सजाएं अल्लाह ताला रखे तो ये अल्लाह का जुल्म नहीं है।
एक जो जुल्म करा उसके लिए सजा है, बाकी सबके लिए रहमत है। वो मिसाल के तौर पे कोरोना वायरस है, क्वारंटीन कर रहे हैं नाम, क्वारंटीन मतलब उसको लेकर जाके उठा कर कहीं कोने में फेंक दे रहे। बस वीडियोस देख ले आप, देखे आप लोग या ना देखे नहीं मालूम मुझे, चाइना में बस आदमी निकल के भागना चाह रहे हैं तो उसको पकड़ के लेके जाके कमरे में डाल के कमरे को बंद कर दे रहे पूरा। ये उसके ऊपर जुल्म है या रहमत है? उसके ऊपर जुल्म है, उसके ऊपर जुल्म है, बाकी को बचाने के लिए तो रहमत है ना। तो बाज वक्त जब जुर्म को, क्रिमिनल को, क्राइम करने वालों को आप छूट देते तो उनकी वजह से दूसरों को तकलीफ पहुंचती। क्रिमिनल को अगर आप सीरियस सजा दे दिए तो दूसरों के लिए मर्सी है। वो मेरी बॉडी में एक जगह पे पस आ गया पूरा, डॉक्टर बोलता एम्प्यूटेट करना पड़ता, यहां से काट देना पड़ता, ये जुल्म नहीं हुआ। लेकिन क्यों काट रहा है इसको? अगर इसको काट दिया तो बाकी की बॉडी बचती, बोल रहा हूं। ये मर्सी है। काटना देखने को कैसा दिख रहा है? अरे बेचारे का हाथ काट दे रहे, लेकिन उसको काटना क्यों जरूरी है? पूरे बाकी के जिस्म को बचाना है तो काटना है। दिस इज अ मर्सी। तो अल्लाह ने रहमत जब अपनी बताई तो इतनी पूरी शक्लों में बताई, कभी मां की शक्ल में बताई, कभी बाप की शक्ल में बताई, कभी नबी की शक्ल में बताई, कभी टीचर की शक्ल में बताई, कभी लीडर की शक्ल में बताई, कभी हाकिम की शक्ल में बताई। ये तमाम अल्लाह के अलग अलग निशानियां हैं हमारे अंदर ये एहसास दिलाने की, ये रहमत है अल्लाह ताला की। खास बात इसमें फिर ये याद रखिए, सही अल बुखारी वॉल्यूम नंबर 8 हदीस नंबर 6000, हदीस नंबर 6000 क्या आया मालूम इस हदीस में? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने अपनी खुद की रहमत को 100 पार्ट्स में डिवाइड किया। कितने पार्ट्स में? 100 हिस्सों में डिवाइड किया, और सिर्फ एक हिस्से से यह पूरी यूनिवर्स क्रिएट की बोले, और कहा कि तुम जो मोहब्बत मां और औलाद में देखते हो, इंसान की मोहब्बत जानवरों से देखते हो, इंसान की मोहब्बत झाड़ों से देखते हो, इंसान की मोहब्बत आपस में देखते हो, ये 1% ऑफ द मर्सी ऑफ अल्लाह जो डिस्ट्रीब्यूट करे यूनिवर्स में उसका हिस्सा है बोले। वो 1% में कौन आ गए मालूम है? मोहम्मद आसम भी आ गए। जो मोहम्मद आसम इतने प्यारे, इतने रहम वाले हैं, वो अल्लाह की 1% मर्सी का एक हिस्सा है, क्योंकि बाकी के पूरे नबिया उसी में, पूरे रसूल उसी में है। समझ में आ रही बात? 1% सहाबा पूछे, या रसूल अल्लाह फिर बाकी के 99%? जब अल्लाह कयामत के दिन फैसला करेंगे मेरी उम्मत का, मुझे यकीन है कि अल्लाह अपने 99% बाकी की रहमत से मेरी उम्मत का फैसला करेंगे। बोले अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन के लिए अल्लाह ने एक शान बयान की है। किसके लिए? ईमान वालों के लिए। दुनिया में जब उनको तकलीफ पहुंचती है तो आखिरत में जन्नत देने के लिए नजात का रास्ता है। बोले दुनिया में तुम मुश्किलात में डाले गए, तुमको मारा गया, लूटा गया, जलाया गया, काट दिया गया, जलील किया गया, कोई बात नहीं। बोले तुम लोगों के इतने गुनाह हैं, इस गुनाह के बावजूद मैं नहीं चाह रहा हूं कि आखिरत में तुमको आग में जलाऊं, यही खत्म कर देता हूं तुम्हारे लिए। यह रहमत का हिस्सा है। लेकिन यह अर रहीम की टॉपिक में और डील करेंगे इसको फिल वक्त, माशाल्लाह। अर रहमान ये सबके लिए है। सूरज, सूरज निकला तो फिरौन के लिए भी निकला ना। तू फिरौन है, मैं आज तेरे को रोशनी नहीं देता हूं, बोला उसको भी रोशनी मिली। द वर्स्ट हिटलर है, हिटलर को बोला सूरज मैं रोशनी नहीं देता, रे तेरे को बोल के। रहमान सबके लिए, फॉर ए टाइम पीरियड, फॉर एवरीबॉडी, उसकी मर्सी है। यह अल्लाह ताला अर रहमान है। अच्छा, रहमा इसको क्यों बोला गया मालूम अरबी में? रहमा बोलते हैं वो चीज जहां पे जरूरत के सामान रखे हुए हैं, वो के अंदर रहम है, उसको रहम कहीं को बोले। रहम बोलते ऐसी जगह को जहां पे अगर आपको रख दिया जाए तो आपको बोलने की जरूरत नहीं है, आपको क्या चीज की जरूरत है, खुद से वहां मिलते रहती। 9 महीने मां के पेट में थे, कभी याद है कोई दिन जब बोले कि आज मेरे को भूख लग रही? सीरियस बोलो, याद है तो बोलो। अपनी इस्तेताद के हिसाब से मां देती रही। एक मजदूरनी है जो गंपा उठाती रोज का, और एक क्वीन ऑफ इंग्लैंड है। रहम तो दोनों के भी पास है, इन्हें अपने इस्तेताद में वो पेट में जो पहुंचाना है पहुंचाती, मेरी औलाद बोल के उन्हें अपनी इस्तेताद में पहुंचाई। दोनों भी मां है, दोनों कन भी रहम है।
रहम वो दोनों अपनी अपनी और रहमान अपनी इस्तेताअत से रहम करता। कोई कंपैरिजन हो सकता अल्लाह की रहमत का? हो सकता? अच्छा, आजकल पूरी जेनेटिक साइंस एडवांस हो गई। अब मान लो कल के दिन जेनेटिक साइंस के थ्रू मालूम करे ये जो पैदा हो रहा बहुत बदमाश निकलेगा इन्हें बारह के, बाबा को दो पचकड़ा भी मारेगा, अम्मा को एक घुसा भी मारेगा, तो अम्मा नेक्स्ट डे जाके क्या करती मालूम है? वर्षन के दो चार पिला खा लेती। ये ऐसा मनुष्य होना ही नहीं मेरे को बोल के, सही है कि गलत है? मालूम हुआ कि इन्हें निकल के बाबा को खतल कर देने वाला है प्रॉपर्टी के वास्ते। पैदा होने देता बाबा? होने देता क्या? बोलो सीरियस, बोलो मजाक न करो। नहीं होने देता। अल्लाह की रहमत कैसी? अल्लाह को मालूम कि इन्हें फिरौन निकलने वाला है, अल्लाह को मालूम कि नमरूद निकलने वाला है, अल्लाह को मालूम कि चाय वाला निकलने वाला है, फिर भी पाल के बड़ा करे उसको, फिर भी पाल के बड़ा करे, पूरों के बराबर पाले, बास के तो मुखामात से कई गुना ज्यादा मुखामात भी दे दिए इन सब के बावजूद। फिरौन जुल्म नहीं करा, कितना जुल्म करा, लेकिन रहमत की हालत देखो कि जब आप सूरह यूनुस खासतौर पर सूरह नंबर 10 आयत नंबर 90-92 पढ़ते हैं, उसकी तफसीर में आता जब फिरौन डूब रहा था, बिल्कुल डूबने पर था, जिब्राइल अलैहिस्सलाम उसके मुंह में मिट्टी मार दिए और फौरन दम तोड़ दिया उन्हें। अल्लाह ताला बाद में जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, ऐ जिब्राइल आपने ऐसा क्यों किया? कहा कि ऐ अल्लाह मुझे डर था कि कहीं मरने से कुछ देर पहले ही आप पे ईमान ना डाले और आप इसे माफ ना कर दें। बोले अल्लाह ताला जवाब देकर बोले, ऐ जिब्राइल उसको मैंने पैदा किया, वो इतना बड़ा मुशरिक और काफिर था मेरे खिलाफ, वो अपने आप को रब्बकुमुल आला बोला, मैं सबसे बड़ा रब हूं बोला, फिर भी मैं उसको पालता रहा, यकीनन अगर वो मौत से पहले भी मुझसे माफी मांगता मैं उसको माफ कर देता। ये रहमत है अल्लाह ताला की। इसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम की बनी इसराइल का एक मशहूर वाकया, मूसा अलैहिस्सलाम कौम को लेकर दुआ मांग रहे हैं बारिश के लिए, बारिश नहीं हो रही, गिड़गिड़ा के दुआएं मांग रहे हैं बारिश की, और जब बारिश की दुआएं मांगी जा रही तो बारिश होने का नाम ही नहीं है। बनी इसराइल की कौम बड़ी ही तेज़ो तर्रार थी, पूछी ये क्या हुआ मूसा, आप तो डायरेक्ट बात करते हैं, बोले अल्लाह ताला से आपकी बात नहीं सुन रहे हैं। अल्लाह ताला बोले नाउज बिल्ला। मूसा अलैहिस्सलाम भी कुछ देर के लिए कश्मकश में पड़ गए, बोले क्या बात है, गिड़गिड़ा के दुआ करे अल्लाह क्या माजरा है, अल्लाह मेरी दुआ क्यों कबूल नहीं हो रही? बोले ऐ मूसा तुम्हारे पीछे जो कौम बैठी हुई है दुआ मांगते, उसमें एक गुनहगार बंदा बैठा हुआ है जो आज तक तौबा नहीं किया मेरे से। मूसा अलैहिस्सलाम पलट के बोले तुम में कोई है जो तौबा नहीं किया अल्लाह ताला से? कौन है? तौबा क्यों नहीं करा? कौन है बोलो? पूछने में ही है, बादल छाना शुरू हो गए, बारिश होना शुरू हुई। अब मूसा अलैहिस्सलाम फॉर्म बोलने लगी, लो मूसा आप तो अब भी बोले थे एक है जिसकी वजह से बारिश नहीं हो रही, यहां तो बारिश भी शुरू हो गई। फिर पलटे अल्लाह ताला की तरफ, बोले या अल्लाह ये क्या है? बोले ऐ मूसा तौबा कर लिया? बोले तुम बोले उन्हें तौबा कर लिया, ऐ अल्लाह वो कौन है? बोले बोले ऐ मूसा जब गुनाह करके तौबा नहीं किया तब उसको तुमसे छुपा के रखा, आप तो तौबा कर लिया कैसे बताऊं? बोले ये रहमत है अल्लाह ताला की। समझ में आ रही? इसी तरह सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 8 हदीस नंबर 5999 हदीस नंबर 5999, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ ठहरे हुए थे एक जगह, और थोड़े से दूर पर देखे कि एक खातून है, उसके गोद में एक बच्चा है और वो आग सिलगा रही है। और हुआ यह कि वो खातून का बच्चा असल में उसका जो सग्गा बच्चा था खो गया था, वो इतने तैश में थी या इतने जज्बे में थी, वो खातून तैश नहीं बल्कि जज्बे में थी कि जिस किसी का छोटा बच्चा दिखता उसको लेती और अपने छाते से चिपका कर दूध पिलाना शुरू कर देती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अगर ये सहाबिया को उसका खुद का सगा बच्चा मिल जाए, अब कैसी हालत है, जिसका बच्चा दिख रहा लेके उन्होंने दूध पिलाते चले जा रहे फौरन जज्बे में मोहब्बत की, समझ रहे, अगर उसका सगा बच्चा मिल जाए तो क्या वो औरत वो सामने जो आग खुद सिलगाई है उसमें फेंकेगी क्या? पूछे पूरे सहाबा बोले अल्लाह बिल्कुल नहीं, अल्लाह के नबी हरगिज नहीं फेंकेगी। अल्लाह के नबी कहते हैं तुम्हारा अल्लाह उससे भी बड़ा रहमान है। बोले अल्लाह अकबर, उससे भी बड़ा रहमान है। बोले माशाल्लाह, समझ में आई बात। इसी तरीके से सही अल बुखारी वॉल्यूम नंबर 9 हदीस नंबर 7422 7422, और वैसे ही सही अल बुखारी जिल्द नंबर 4 हदीस नंबर 3194, वॉल्यूम नंबर 4 हदीस नंबर
3194. ये दोनों मुकामात में एक हदीस पाक आई जिसमें अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने कहा कि मैंने अपनी रहमत को अपने गजब पर गालिब कर लिया है, मैंने अपनी रहमत को अपने गजब पर, मेरे एंगर पे, माई मर्सी सुपरसीड्स माई एंगर. किस बात के लिए? अगर मेरा गुस्सा गालिब आ जाए तो कोई इंसान बचता ही नहीं जमीन के ऊपर, क्योंकि गुनाह करता. मेरी नाफरमानी करा तो मैं तो मौत की सजा दूंगा, क्योंकि बाकी सबकी नाफरमानी अलग, रब की नाफरमानी हो ही नहीं सकती. तो गुलाम है रब का. मैंने रहमत को गालिब कर लिया बोले. और सही अल-बुखारी और दूसरे ज्यादा तफसीलात के साथ दूसरे और किताबों में भी आई है. अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला जब पूरी इंसानियत एक लाइन में खड़ी होगी, वन लाइन में रहेंगे पूरे, फरिश्तों को हुक्म देंगे ये जो मेरा बंदा है इसको पकड़ो बोलेंगे. फरिश्ते फौरन इसको पकड़ लेंगे जाके. फरिश्तों से कहा जाएगा इंदनी, मेरे करीब लाओ मेरे बंदे को बोलेंगे अल्लाह ताला. और अल्लाह के नबी फरमाते हैं अल्लाह की शान के मुताबिक अल्लाह उसके करीब आएंगे, बंदा उसके करीब जाएगा. अल्लाह ताला फिर कहेंगे या इबादी, बंदा कहेगा या रब्बी, इंदनी, करीब आ मेरे बोलेंगे. दूसरी बार बंदा और करीब जाएगा और अल्लाह अपनी शान के मुताबिक और करीब आएंगे उसके. तीसरी मरतबा अल्लाह ताला कहेंगे या इबादी, ए मेरे बंदे, बंदा बोलेगा या रब, कहेंगे इंदनी, करीब आ मेरे, और बंदा और करीब जाएगा. अल्लाह ताला के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके बाद अल्लाह ताला अपने उस बंदे को नूर की चादर से घेर देंगे और फिर अल्लाह उस बंदे के ऐसे करीब आ जाएंगे जो सिर्फ अल्लाह को मालूम और उस बंदे को मालूम. वो तो अपनी शान के मुताबिक करेंगे अल्लाह ताला. जब वो बंदे के करीब आ जाएंगे तो उस बंदे के हाथ में फरिश्ते ऑलरेडी एक रजिस्टर देकर रखेंगे, उसके हाथ में एक रजिस्टर रहेगा बंदे के. अल्लाह ताला फरमाएंगे खोल अपना रजिस्टर. बंदा खोलते ही पहले पेज पर उसका किया हुआ गुनाह कबीरा लिखा हुआ रहेगा, बहुत बड़ा गुनाह किया हुआ है वो लिखा हुआ रहेगा उसके अंदर. अल्लाह ताला पूछेंगे तू किया था कि नहीं किया था? बंदा बोलेगा बेशक मैं किया था. अल्लाह कहेंगे पलटा उसको, एक और गुनाह कबीरा लिखा हुआ रहेगा. फिर पूछा जाएगा तू किया था या नहीं किया था? बंदा बोलेगा मैं किया था. अल्लाह कहेंगे फिर पलटा, फिर एक गुनाह कबीरा लिखा हुआ रहेगा. उसके तमाम बड़े बड़े गुनाह लिखे हुए रहेंगे एक के बाद एक. अल्लाह ताला पूछेंगे तू किया कि नहीं किया? बंदा बोलेगा बेशक मैं किया. अल्लाह ताला पूछेंगे ऐ मेरे बंदे क्या तू नहीं जानता था कि तू मुझसे कोई चीज नहीं छुपा सकता? बोलेगा मैं जानता था अल्लाह. ऐ मेरे बंदे तू दुनिया वालों से छुपाता था लेकिन मुझसे नहीं छुप सकता, तुझे नहीं मालूम था? बोलेगा बेशक अल्लाह, मैं दुनिया वालों से छुपाता था और मुझे मालूम था कि आपसे नहीं छुप सकता, तो फिर दुनिया वालों से क्यों छुपाया? तुझे मुझसे ज्यादा डरने का हक था. बोलेंगे अल्लाह ताला किससे डरने का हक है? तू मुझसे नहीं डर के उनसे डर के छुपा दिया. तो बंदा उस जवाब में फरमाएगा ऐ मेरे अल्लाह, अगर वो आपके बंदे देख लेते, उनको दिखाकर करता तो मुझे जलील करते, मुझे ताना मारते, मुझे गाली गलौज करते, मुझे बुरा भला बोलते, लेकिन आप पर यकीन था कि आप अपनी रहमत से मुझे माफ कर सकते हैं. अल्लाह ताला बंदे को पूछेंगे क्या तुझे वाकई मेरी इस रहमत पर यकीन था कि मैं सबसे बड़ा रहमान हूं? बंदा बोलेगा बेशक है मेरे रब. अब अल्लाह का जवाब क्या आ रहा मालूम है? ऐ मेरे बंदे, मैं दिलों की नीयतें जानता हूं, तेरी इस नीयत से मैं वाकिफ था, इसीलिए तू जब दूसरों से छुपाता तो दरअसल मैं उनसे छुपाता तेरे लिए. यह अल्लाह की रहमत है अपने गुनहगार बंदों के लिए. गुनाह कर रहे हैं, नाफरमानी कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह को नहीं पसंद है कि उसका बंदा दूसरों के सामने बदनाम हो, दूसरों के सामने जलील हो. मैंने दुनिया में छुपाया उन सबको, मैंने तुझ पर रहम किया क्योंकि तू मेरी रहमत पर यकीन रखता था. अब यह हदीस सुन के चांस को बनो, होलसेल में करने को जाएंगे भारी पड़ता. ये किसके साथ होगा, वो कौन है, वो किसकी ऐसी नियत है? एक है खुद से नियत रख के कर लेना, एक है नियत को प्रोग्रामिंग करके करना. तो दोनों में जमीन आसमान का फर्क रहता, वो चांस मत लो. ये जिसके साथ होगा उसके बारे में अल्लाह की रहमत बताना चाह रहा हूं. उसके बाद अल्लाह ताला बोलेंगे ऐ मेरे बंदे, जिस तरह दुनिया में तेरे गुनाह सबसे छुपा दिया था मैं, आज भी सबसे छुपा दूंगा तेरे गुनाह. ना सिर्फ छुपाऊंगा,
इस रजिस्टर को अब खोल बोलेंगे, उन्हें खोलेगा तो वहां कुछ रहेगा ही। जिस तरह इस रजिस्टर से उसको भुला दिया, मिटा दिया, तेरे जहन से भी मिटा दूंगा कि तू कभी गुनाह किया था। और जो फरिश्ते तेरे गुनाह लिखने के लिए मुकर्रर थे, उनके भी जहन से निकाल दूंगा कि तू कभी गुनाह किया था, जा मेरी जन्नत में रह जा। और क्यों ऐसा होगा मालूम है? ताकि बंदा जन्नत में रह के ही वो एहसास ना हो कि मैं गुनाह किया भी तो मुझे अदालत है। अल्लाह अकबर। अल्लाह नहीं चाहते कि बंदा जन्नत में जाके मायूसी की फीलिंग में आए, उन्हें इस तरीके से जाएगा जैसे गुनाह करे ही नहीं, दूध का धुला हुआ है, उसको याद ही नहीं रहेगा कोई गुनाह। यह है रहमत अल्लाह ताला की, यह है अल्लाह की माफी। और अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम अपने रिश्तेदारों के साथ, दोस्तों के साथ, तुम्हारे मोहल्ले वालों के साथ, तुम्हारे अड़ोस पड़ोस के साथ, इन सब के साथ तुम लोग किस तरह रहो? वासिल की तरह रहो। वासिल का मतलब क्या है? वासिल ऐसे मुसलमान को बोलते हैं, ऐसे ईमान वाले को बोलते हैं कि उन्हें दूसरों के साथ अच्छा रहता, अगर वो लोग इसके साथ कुछ बुरा भी किए तब भी उनकी जरूरत पे उनकी मदद करते रहता, उन्हें यह नहीं देखता अच्छा इन्होंने ऐसा करे ना अब मैं ऐसा करूंगा। इस किस्म से वासिल की तरह रहो। बोले माशाल्लाह, समझ में आया? तो ये अल्लाह ताला की रहमत के सिफात है। और इसके अंदर आखिरी बात मैं क्या बताया अभी, अल्लाह ने रहमत सबके लिए कर दी, चाहे फिरौन हो कोई भी हो, समझ में आ गई बात? हर बंदे को मौका है मौत तक। आप मैं किस अल्लाह के मानने वाले हैं? ऐसे अल्लाह के जो आखिरी वक्त भी माफ करने के लिए तैयार है। तो अगर आपका मेरा सामना भी कभी कोई ऐसे दुश्मन से, ऐसे बुरे से हो जाए जो आपकी जात के साथ बुराई करा, तो आपके अंदर भी जज्बा रहना उसको आखिरी वक्त तक माफ करते चले जाना। और उसका बेस्ट एग्जाम्पल ऑन द प्लैनेट अर्थ बोल रहा हूं, कोई कंपेयर ही नहीं कर सकता, वो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतेह मक्का के वक्त। इमेजिन करो आप, जिसको उनके मुल्क से निकाल दिया गया, एनआरसी तो हो गया ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, निकाला गया उनको अपनी जगह से, अब कॉन्कर कर रहे हैं वापिस आके, पूरी ताकत के साथ वापिस आ रहे हैं, सबसे बदला ले सकते, माफ कर दो बोले, सबको माफ कर दिया बोले। मगर शर्त क्या थी माफी की? अल्लाह पे ईमान लाओ बोले, इस शर्त पे सबको माफ कर दिया बोले। माशाल्लाह, हर चीज अल्लाह के लिए करना है। और साथ में अल्लाह ताला चूंकि अर रहमान है, मां हमारे लिए सबसे बड़ी रहम करने वाली है, तो मां क्या करती मालूम है? अपनी औलाद के लिए उसके बड़े होने के वक्त, उन्हें खुद से ठहरने जब तक जाता, वो कंडीशंस पूरे पैदा करती जिसमें सिक्योरिटी के साथ उन्हें अच्छा होकर बड़ा होना, बराबर क्वीन है तो उन्हें अपने लेवल पे करेंगी, जैसा बोला मजदूर नहीं है तो बिचारी अपने लेवल पे। लेकिन फिक्र क्या है उसकी इस्तेदात में, जो उसकी औलाद है पूरे रहम के साथ उसको प्रोटेक्ट करके बड़ा करती, बराबर की गलत? अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ए मेरे बंदो, मैं तुम सबके साथ ऐसी करना चाह रहा हूं। उसके लिए अर रहमान अल्लमल कुरान, मेरी रहमत तुम लोग देखना चाह रहे हैं तो ये कुरान का इल्म ले लो, ये है जिसमें तुम महसूस करोगे जैसी तेरी मां तेरा बाप तुझे प्रोटेक्ट करके बड़ा करा। ये कुरान की तालीम है, इंसान तेरे लिए दिया हूं ताकि तू प्रोटेक्शन के अंदर बड़ा हो। समझ में आया? अच्छा, कुरान में एक और बात बोलते हैं मुफस्सरीन, सूरह तौहा सूरह नंबर 20 आयत नंबर 5, रहमान ने अपने आप को अर्श पर कायम कर दिया। अल्लाह बोल सकते थे ना, अल्लाह ने कायम कर लिया, अर रहीम ने कर लिया, अल करीम ने कर लिया, अर्श के ऊपर का जिक्र आया, अर रहमान का जिक्र आया। फाज मुफस्सरीन बड़ी प्यारी बात बताते हैं इसकी तफसीर में, वो लोग बोलते हैं अर्श कायनात में सबसे बड़ी खिलकत है अल्लाह की, उससे बड़ी कोई चीज पैदा नहीं करे अल्लाह ताला, और सबसे ऊंचाई पर जो चीजें पैदा करे उसमें अर्श है, और उस पर कौन है बोले? मैं क्या बोला अबे? अर रहमान, यानी मेरा अर्श अगर पूरी कायनात को घेरे हुए है तो उसके ऊपर रहमान की जात है, यानी मैं मेरे मखलूक को जुल्म और ज्यादती से नहीं पालता, मेरी रहमत से पालता हूं लोगों को। समझ में आ गई बात? तो इंशाल्लाह अगले इतवार को अर रहीम की सिफत के ऊपर हम लोग देखेंगे इंशाल्लाह। व आखिर दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।